सात मई की रात को हमने पुख्ता जानकारी मिली कि पाक किसी भी उचित और वैध टारगेट के ना होने के कारण भारतीय सैन्य ठिकानों को और सिविल इलाकों को खासतौर पर धार्मिक स्थलों को निशाना बनाएगा इसमें अमृतसर में स्थित गोल्डन टेम्पल सबसे अहम था हमें अतिरिक्त जानकारी यह भी मिली कि गोल्डन टेम्पल के ऊपर वो भारी तादाद में ड्रोन और मिसाइल से हमला करेगा इसीलिए हमने तुरंत आधुनिक अतिरिक्त एवं उपयुक्त एयर डिफेंस को उपलब्ध कराया और रणनीति के अनुसार गोल्डन टेम्पल को चारों ओर से एयर डिफेंस की सुरक्षा दी गई आठ मई की सुबह को अंधेरे में पाक ने अनुमान अनुसार ड्रोन और मिसाइल के जरिए से सभी सैन्य एवं सिविल ठिकानों पे और खास तौर पे गोल्डन टेम्पल पे भारी तादाद से ड्रोन का हमला किया क्योंकि हम इसके लिए तैयार थे तो भारतीय सेना के आर्मी एयर डिफेंस के सतर्क और सशक्त योद्धाओं ने पाकिस्तान के नापाक इरादों को पूरी तरीके से ध्वस्त करते हुए ड्रोन और मिसाइल हमले को पूरी तरह से विफल कर दिया और हमने गोल्डन टेंपल पे एक आंच भी नहीं आने दी हां जी दोस्तों ये अपने वीडियो सुनी है जी अफसर साहिबान दी उन्होंने dossier में पाकिस्तान ने अब ये स्कीम खड़ी हुई सी की साडे श्री दरबार साहिब हरमंदिर साहिब के हमला करने दी ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਲਾਘਾਯੋਗ ਬਹੁਤ ਹੀ ਫੌਜੀ ਵੀਰਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਟਾਈਮ ਰੰਝਾ ਹੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਖੜੀ ਕੜਾਈ ਸਕੀਮ ਨੂੰ ਫੇਲ ਕਰਤਾ ਜੋ ਕਿ ਹਰਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਮਲਾਕਰਵਾਤੇ ਡਰੋਨ ਆਏ ਸੀਗੇ ਜਾਂ ਮਜ਼ਾਜ ਲਾਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਖਤਮ ਕਰਤਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਇੰਡੀਅਨ ਆਰਮੀ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਫੌਜੀ ਜਵਾਨ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਪਰਮਾਤਮਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਿੱਚ ਰੱਖੇ ਜੀ